फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल अनुज डायरी। दोस्तों, कोविड अभी फिर से वापस आ चुका है। घर पर रह के, घर का खाना खा के, सारे प्रिकॉशन लेने के बाद भी कभी कभी मौसम में बदलाव के चलते हमें सर्दी जुकाम हो जाता है, तो हम सभी बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं। कुछ पल के लिए तो ऐसा लगता है कि कहीं कोविड तो नहीं हो गया। ऐसे में आपको लगे कि आप पूरी तरह से स्वस्थ हैं, फिर भी आपको सर्दी जुकाम हो गई है, तो बिल्कुल भी देरी नहीं करनी चाहिए। जैसे ही शुरू होता है सर्दी जुकाम, तुरंत ही हमें कुछ होम रेमेडीज़ कर लेना चाहिए। तुरंत ही आपकी सर्दी जुकाम छूमंतर हो जाएगी। फ्रेंड्स, वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है आप सभी के लिए। और दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं लेकिन अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल के आइकन को प्रेस कीजिएगा और ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं वीडियो को। फ्रेंड्स, आपको लेना है अदरक, तुलसी के पत्ते, ब्लैक पेपर और थोड़ा सा गुड़। आपको एक बर्तन में 1 गिलास पानी डाल के गर्म करना है। उसमें अदरक, तुलसी के पत्ते और ब्लैक पेपर को डाल के अच्छे से खौलाना है। जैसे ही 1 गिलास पानी आधा गिलास हो जाए, उस पानी को छान लेना है और उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला के अच्छे से मिक्स करके पी लेना है। फ्रेंड्स, दिन भर में इसे 2 बार जरूर पिएं। दोस्तों, अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, और ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च, इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। ये शरीर को बीमारियों से बचाती है। तुलसी के बारे में तो हम सभी को अच्छी तरह से पता है। तुलसी के पत्ते खाने से हमें इन्फेक्शन से बचाता है, गले में खराश और खांसी से भी बचाता है। अब आते हैं फ्रेंड्स सेकेंड होम रेमेडी में। आपको लेना है 1 चम्मच हनी, 4 से 5 बूंद अदरक का रस, 1 चुटकी हल्दी पाउडर। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे आराम से खा लेना है। ये बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट होता है कोल्ड एंड कफ के लिए। फ्रेंड्स, हल्दी रामबाण की तरह होता है सर्दी जुकाम और खराश के लिए। ये अकेले ही काफ़ी होता है सारी बीमारियों से फाइट करने के लिए। फ्रेंड्स, हनी में एंटी फंगल, एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और सर्दी जुकाम को भी ठीक करने में पूरी तरह से मदद करता है। तीसरा है सॉल्ट वाटर गार्गलिंग। पानी को गुनगुना गर्म कर लें, उसमें थोड़ी सी नमक, थोड़ी सी हल्दी डाल के गार्गल करें। आपको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। दिन भर में इसे कम से कम 3 से 4 बार जरूर करें, और साथ ही साथ आपको दिन भर में 4 से 5 लीटर गुनगुना पानी भी पीना है। फ्रेंड्स, जैसे ही आपको थोड़ा सा भी सर्दी जुकाम हो, उसे बिल्कुल भी बढ़ने नहीं देना है। जैसे ही फील हो, इमीडिएट इन सारे होम रेमेडीज को करें और अपना सही तरीके से ख्याल रखें। ठंडा ना ही खाएं, ना ही पिएं और ना ही फैन, कूलर, एसी के पास सोएं। आप सभी ने ये कहावत तो सुनी ही होगी, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। कहा जाता है कि इलाज करवाने से बेहतर है कि हम एहतियात बरतें, ताकि हम बीमार कभी भी ना हो। आई होप आज की वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई है, लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और कोई भी जानकारी, कोई भी सवाल या कोई भी सुझाव अगर आप मुझे देना चाहते हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर कमेंट करें। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी मिलती हूँ नए वीडियो के साथ। तब तक ख्याल रखें अपना, घर पर रहें, सुरक्षित रहें। थैंक यू सो मच।